जांजगीर नगर पालिका क्षेत्र के अंतर्गत संचालित सभी डेयरी फार्मों को शहर से बाहर शिफ्ट करने की योजना अधर में लटकते नजर आ रही है। इस योजना को लेकर पालिका प्रबंधन और डेयरी संचालकों के मध्य वार्ता विफल रही। बताया जा रहा है कि संचालकों को अधिकारियों के वादों पर भरोसा नहीं हो पा रहा है। वहीं पालिका प्रशासन का मानना है कि ऐसा करने से आवारा पशुओं की समस्या पर अंकुश लगेगा। जांजगीर नगर पालिका द्वारा शहर की सड़कों को आवारा मवेशियों से मुक्त कराने के लिए लगातार प्रयास किया जा रहा है, लेकिन इसमें सफलता नहीं मिल पा रही है। पालिका के अधिकारी का कहना है कि डेयरी व्यवसाय को शहर से दूर ले जाने की योजना है, जिससे इस समस्या का समाधान हो सके। अभी हम जनप्रतिनिधियों के साथ जगह का चयन के लिए प्रयास कर रहे हैं। जैसी जगह हमारा चयन हो जाएगा, उसके बाद जो गवर्नमेंट की स्कीम है उसके तहत वहाँ पर डेवलप किया जाएगा और उनको शिफ्ट किया जाएगा। वहीं दूसरी ओर पालिका प्रबंधन डेयरी को शहर से बाहर स्थापित कर शहर को सुंदर बनाने का दावा तो कर रही है, लेकिन संचालकों को अधिकारियों पर विश्वास नहीं हो पा रहा है। घर में तुमन जगह दिया हमला भाई रखे के तो कर से हम नाने धंधा कर लेबो। अगर का दाना खरी है, सब लोग आए वैसे हम खवा दारा थन जो कमा थन तेला हमल दूध के धंधा में कोई फायदा नहीं। फायदा रही तो चल भाई तो पीछे पीछे दौड़ते हैं। सरकार जो कहा देते ला न दूध के रेट बढ़ा थे और दाना के जतका रेट बढ़ा थे ओकर डबल हम दाना खवा दारा थन दूध के बेचे के पलटा। फिलहाल डेयरी संचालक शहर से बाहर जाने को तैयार नहीं है और नगर पालिका इनको शहर से बाहर करने पर आमादा है। ऐसे में इस मामले का पटाक्षेप कैसे होता है, इस पर सभी की निगाहें टिकी हुई है। शक्ति से अनिल तंबोली, एसीएन न्यूज। वक्त चला है एक और छोटे से ब्रेक का, लेकिन ब्रेक के बाद जल्द लौटते हैं।